मराठा समाजाच्या लढ्याला यश मराठा समाज, समाज बांधवांमध्ये आनंदाचं वातावरण मनोज जरांगे पाटील यांच्या लढ्याला अखेर यश मिळालेलं आहे आणि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हे देखील मनोज जरांगे पाटील यांची भेट घेणार आहेत पाटील यांचं उपोषण मुख्यमंत्री सोडवणार आहेत त्यामुळे या लढ्याला यश मिळाल्यामुळे नागरिकांमध्ये म्हणजेच मराठा समाज बांधवांमध्ये देखील आनंदाचं वातावरण पाहायला मिळत आहे तर यावेळी मराठा समाज बांधवांनी देखील आनंद व्यक्त केलाय आणि मोठ्या प्रमाणात मराठा समाज बांधवांमध्ये हे जल्लोषाचं वातावरण पाहायला मिळत आहे ब्युरो रिपोर्ट तेज मराठी न्यूज क्या क्या कहेंगे आज तुम्हारी आरक्षण की मांग पूरी हुई है इतिहास रचा है क्या कहेंगे आज जो इतिहास रचा गया है ऐतिहासिक इस, इस शैल को हम साक्षीदार होने के लिए आए हैं और इसका हमारे को सब मराठा बांधव को भविष्य में बहुत बहुत फायदा मिलेगा पाटिल साहब ने ने हमारे लिए वो एक दैवत बन के आए हुए और उनको जो भी बात कहेंगे यहाँ से आगे हो हम वो उनकी बात के चलने वाले है तो अभी आजाद मैदान जाएंगे की क्या है आगे अभी उन्होंने उनका आज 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 जर पटेल का भी आदेश आ गया तो हम जो आदेश देंगे वो आदेश का हम पालन करेंगे कितनी खुशी महसूस होगी बहुत खुशी महसूस हो रही है ये हमारे लिए दिवाली दशहरे के आगे का ये वो हमारा। नाम। नाम का है हमारा मेरा नाम बापू पार्थे सिल्लो सिल्वर जिला और आरक्षण भेट लेला इतिहास रच लेला है महाराष्ट्र में आज इतिहास हो गया है पाटिल साहब के नेतृत्व में लाखों मराठियों ने यहाँ पे आर्थिक किया जिसके बाद महाराष्ट्र सरकार को झुकना पड़ा और आज आपको आरक्षण कितनी खुशी हो होगी हमको इतनी खुशी हो रही है हम सात सात सौ किलोमीटर लंबे लाम एक दुप एक दुप एक से आए हमारा कर्नाटक और तेलंगाना के बॉर्डर से है हमारे पांच हजार लोग आए मनोजर आरक्षण इतना हमको साझना में का हमारा हमारे तो इतनी खुशी हो रही है सब लोग और दर में गाँव की तरफ से तैयार है हम उसे उत्सव साझा करने तैयारी कर रहे हैं दादा है हमारे मनोज दादा उनका उनका जो आरक्षण था वो आपको पूरा हो, हो रहा है तो और जो भी हो रहा है जो वाले आजाद मैदान जाएंगे कि यही पे नहीं मनोज नहीं। दादा जो बोलेंगे वही करने वाले हैं उनका आरोप आप ही जो बहुत बात करेंगे वो करेंगे वो आजाद मैदान जाना है तो गाँव में कम से कम एक हजार करोड़े अभी वास में विजय उत्सव साझा करने का दिन बताएंगे इसलिए थोड़ा रुके वाले है अभी वो एक मैदान देखने का है और उस दिन में विजय उत्सव साझा करने का बोल रहे हैं अभी इधर जो मराठा है खड़ा करेंगे दूसरे आने वाले को वो मैदान से जाने का बाद में प्रदीप पाटील हसनालकर मुख्य तालुका नांदेड जिल्हा